कभी सोचा है हम सबको जमाई क्यों आती है? जब हम बोर होते हैं, थक जाते हैं या नींद आती है, तब बॉडी को एक्स्ट्रा ऑक्सीजन की जरूरत होती है। जमाई लेने से हम एक गहरी सांस लेते हैं जो दिमाग को फ्रेश और एक्टिव बनाता है। कुछ साइंटिस्ट कहते हैं जमाई लेने से ब्रेन का टेम्परेचर कंट्रोल होता है ताकि हम ज्यादा अलर्ट रहें। मतलब एक छोटी सी जमाई भी दिमाग को कूल कर देती है। और सबसे इंटरेस्टिंग बात, जमाई कंटेजियस होती है, यानी अगर आप किसी को जमाई लेते देखते हो तो आपको भी आ जाती है ना? अमेजिंग।